Yeah, how are you? मैम मैम, शायद प्लीज डू बच्चे ना नॉट स्टार्ट द इसलिए नहीं आए रिकॉर्डिंग क्योंकि राइट मैम नाउ. आई वुड काइंडली रिक्वेस्ट यू टू स्टार्ट द रिकॉर्डिंग व्हेन द सेशन स्टार्ट्स. आई एम वेटिंग फॉर द एक्सक्यूज किड्स टू जॉइन इन मैम. एवरीवन, गुड आफ्टरनून मैम. गुड आफ्टरनून राइट, हाउ आर यू? कैसे हो? द वे तनीषा टॉक्स नॉन स्टॉप, द वे आई सी ऑल ऑफ यू स्माइलिंग, डू यू थिंक आई थिंक यू आर अपसेट और सैड? Only Antariksh is looking as the saddest person because he's listening so carefully, right, Antariksh? Yes, ma'am. Yeah, Antariksh ko bahut zyada thand lag gayi hai because winter has arrived. Yes, Antariksh? Yes. All right, no problem. So, tell me, children, your exams are about to start, right? Yes, ma'am. So, are you preparing for your exams? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Are you studying well for your exams? Yes, ma'am. Yes, ma'am. कौन सा paper है सबसे पहले? Which paper do you have? Ma'am, Hindi. Ma'am, Hindi. Hindi. Oh my God, that's a very tough subject for me. Yes, ma'am. Ma'am, मेरे लिए भी बहुत difficult है. Ma'am, for me it's very easy. Good. मैम बिकॉज मैम हिंदी में अगर हम अपने आप आंसर्स भी फॉर्म करते हैं तो मैम वो तब भी करेक्ट होते हैं. मैम हिंदी में मात्रा की प्रॉब्लम होती है. एग्जैक्टली, दैट्स व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. मैम मैं बच्चा ग्रेट कर लूं, हिंदी बोलना आसान है, लिखना थोड़ा मुश्किल है. मैम यस, मैम लिखना मुश्किल है. या द मात्रास एंड ऑल दैट आल्सो मेक्स मी वेरी वेरी मैड. परेशान कर देती है मैम. ग्रामर पोर्शन में मैम जैसे रूप होते हैं मैम, ये सब भी मैम बहुत कम करते हैं हम याद करने में. या मैम वो तो मुझे सबसे इजी लगता है. हिंदी में जो है चैप्टर ही पढ़ना पड़ता है, आंसर तो अपने आप फिल करो, वो ठीक रहता है मैम. हिंदी में सबसे इजी है मैम, अपने आप से बना लो. All the best for your exams and do really well. Okay? Thank you so much. Thank you. Thank you, ma'am. If you do your exams well, winter vacation aane wala hai, then you can go to places. Provided the corona does not make us, you know. Ma'am, aapse milne aaja ma'am in holidays. Yes, ma'am, Darjeeling. Yeah, go to Darjeeling. It's a beautiful place, but it would be very, very cold. The best time to go is Dashera and Diwali. Okay. Yeah. All right. So let's begin with today's workshop. I will go ahead and start with a story. This story, you need to listen to it carefully, not because it's complex, but you will guess the topic as soon as you listen to the story. Okay. So okay, this story is about four friends who are growing up. Okay, so like you all, you are in class 7, you are also growing up. Similarly, they were four friends who were growing up. And when you grow up, what happens? You want to do a lot of things. You want to try new things, right? So these four friends decided, one of their friends called and said, hey, let's go for a movie. And they said, okay, why not? So they caught, they met together and they went for a movie together. While they were going for a movie together, you know, and they were enjoying the movie, what happened is there was an interval that happens, an intermission that happened. So in the intermission, Rahul, one of the boys, said, let's go downstairs. I have something I have got. So he says, okay, the four friends goes. Okay. And when the four friends goes downstairs, wo Rahul apne jeb se ek cigarette nikalta. And dekh ke bolta, are cigarette.
and then all the rest of the friends says. So he says, well, bachpan se leke aaj tak we have been going ahead and doing everything together. So I bought this for the first time and let's try it out. So he says, the rest of the people are like a little finicky, nahi yaar, nahi karna, nahi karna, nahi karna. And he says, tum log mat karna, main to kar raha hu bhai. And he lights the cigarette and takes a smoke. And when he smokes, he does. But he has to encourage his friends. So he says, "Arey yar, bahut acha hai. Ye le tu try karna." And he gives it to the second friend. Okay. Yes, the second friend thinks, "Arey isne to kar liya. Ab main bhi karu ya na karu." He's in a dilemma, and he says. Well, मुझे करने का तो मन है पर ना I really don't know whether we should be doing it or not. And the rest of the friend says, कर ले यार, कर ले, कुछ नहीं होगा. And then he also takes a smoke and he also starts coughing. And he passes it to his third friend. His third friend says, I don't want to do it. And the rest of the two friends says, yaar, sab kuch bachpan se saath mein karte aaye, kya problem ho gayi? Let's go ahead and have that together. It's no worries at all. Pakde bhi gaye to saath mein pakde jayenge na, kar le, kuch bhi nahi hota. And he says, no, I don't want to do it. Arey yaar, bachcho ki jaise harkate karna band kar, ab to thoda bada ho gaya hai, try kar le chupchap se. And then what he does is he takes the cigarette and he also takes a smoke. Now there is this last person who is looking at all the three friends. And when he's looking at all the three friends, and he says, "Ab tu hi bacha hai aakhri mein." And then he says, "Nahi, mujhe nahi karna." And he says, "Nahi yaar, kar le yaar, koi baat nahi, hum sabne to kar liya." So he says, "No. No, I don't want to do it," he says. They say, "Arey yaar, bachche ki tarah behave karna band kar. Tu na kab tak aise hi hamesha odd bante rahega? Kar yaar, kar." And everyone forces him. So what does he do? He looks at the eyes of his friend, straight in their eyes, and said, "I'm going to watch the movie, and I'm continuing the movie. If you want to come, please come along." Okay, and he says, "Stop it, I don't want to do it." So the rest of the friends goes ahead and takes takes the drag of the smoke, right? While that one friend does not, right? Yes. So tell me, who was right here? Ma'am, the fourth friend. The fourth friend who didn't smoke. The fourth friend who did not smoke was the right person in the story. Right. And tell me one thing. What did the rest of the friends do? Mom smoked. And why do you think they smoked? To show that they are cool. To show that they are cool. They have a grown up. Yes, they have grown up. They forced to them. They did what they were not supposed to do because they were pushed by their friends. First friends, in other words, are called peer pressure. Ma'am, peer pressure. Very good. So, who said that? Ma'am, Kashish. Kashish, can you repeat it loudly? What is the topic of today's workshop? Ma'am, peer pressure. Peer pressure. Very good. So today's topic of the workshop is peer pressure. So, when we hear the word peer pressure, what do we mean by that? Iska matlab kya hai? Do hisso mein baat lo shabd ko, you will get the meaning of the word. इसमें बैठने पे बस पेयर और प्रेशर ही तो मैम ये जो मैम क्या नेटर ये जो बैड हैबिट्स होती हैं लेट्स यश ट्राई एंड देन आफ्टर दैट समवन एल्स कैन ट्राई मैम जो बैड हैबिट्स होती हैं ड्रिंकिंग एंड स्मोकिंग का इसका बारे में कोई
प्रेशर कर रहा है आपको कि ये ऐसे कर ले स्मोक, हम उसको कहते हैं पीयर प्रेशर. ओके ऑलराइट मैम मे आई या हु इज इट या तनीषा अदिति रेज योर हैंड्स ओनली कार्तिके इज रेजिंग हिज हैंड्स एंड आई लव यू फॉर दैट कार्तिके या ये तनीषा शी नेवर रेजेस हर हैंड कार्तिके या गो अहेड यस मैम मैम पीयर प्रेशर मतलब मैम दोस्तों यार दोस्तों के साथ प्रेशर करने वाला तभी दोस्त प्रेशर करते हैं दोस्तों के साथ प्रेशर करने वाला उसको पीयर प्रेशर बोलते हैं ऑलराइट गुड एफर्ट मैम जो दोस्त प्रेशर करते हैं कुछ चीज करने के लिए बस दोस्त जब प्रेशर डालते हैं कुछ चीज के लिए उसको हम बोलते हैं पीयर प्रेशर वेरी गुड व्हाट एल्स या वंशिका शो मी योर फेस And tell me, what do we... Oh, you said that you have some problems. Sorry. Yes. What do we mean when we say peer pressure? Ma'am, kisi bhi cheez ke liye kisi ko force karna. Ma'am, kisi bhi cheez ke kisi ko force karna. Okay. So let's understand the words peer. What do we mean by peer? Peer are people of the same age group. Tumhare sare bachche, tumhare class ke, they are called your peers, yeah. Right? So anyone who falls under the same age category, they are called your peers. And when they try to influence us, that is through their thoughts, through their actions. So peer ka matlab hai, people of the same age group, when they try to go ahead and influence our thoughts, when they try to influence our actions, yes, that is called peer pressure. Pressure. Answer my one question. Peer pressure, do you think it's peer pressure khali positive, negative hota hai ya positive bhi hota hai? Peer pressure is not always negative. It is also positive. Can you give me some examples of positive peer pressure? Ma'am, can Radha? Yeah, Lavanya. मैम जैसे अगर मैम कोई मैम ड्रिंक को या फिर स्मोक करता है मैम या फिर ऐसी कोई मैम बैड हैबिट है तो फिर मैम अगर सभी दोस्त उसे ये प्रेशराइज करेंगे कि ये हेल्थ के लिए हार्मफुल है अगर ये सभी लोग इसे बुरा मानते हैं तो फिर तुम क्यों ये करते हो ऐसा समथिंग Very good, Lavanya. Lavanya gave just the opposite of the story, right? If Rahul going ahead and being influenced by Rahul, if wo tino log samjhate ki na kare, so maybe Rahul have not even smoked. So that is an example of a good peer pressure. Very good, Lavanya. Radha. Yes, ma'am. Ma'am, jaise koi... मैम पुअर बच्चा है मैम वो बिल्कुल भी जैसे एग्जाम्स आने वाले हैं तो मैम वो बिल्कुल भी उनकी तैयारी नहीं कर रहा है तो मैम और फ्रेंड उसको कहते हैं कि कर ले तैयारी तेरे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे रिजल्ट अच्छा आ जाएगा तो मैम एक वो भी अच्छा पीयर प्रेशर है राइट वेरी गुड सो समवन हु इज नॉट स्टडीड फॉर द एग्जाम एंड हु इज जस्ट स्केयर्ड बिकॉज ही थिंक ही विल नॉट डू वेल इन हिज एग्जाम्स एंड द रेस्ट ऑफ द फ्रेंड्स आर टेलिंग अरे हो जाएगा कोशिश तो कर ले इतने सारे दिन पढ़े हो आराम से हो जाएगा तू हमेशा ही डरता है पर हमेशा एग्जाम्स अच्छा करता है तू कर लेगा इस टाइम भी सो व्हाट आर यू डूइंग यू आर मोटिवेटिंग समवन यू आर इनकरेजिंग समवन सो दैट इज अ पॉजिटिव पीयर प्रेशर नेक्स्ट जारिश फतिमा जारिश बेटा मैम यस मैम मैम अगर इन मतलब नेगेटिविटी वाले हिंदी में मैम कुछ बिगाड़ना टाइप होता है ना मैम की रॉन्ग फ्रेंड्स मिल जाए तो उसे बिगाड़ देते हैं हम बच्चों को तो मैम वो नेगेटिव में हो सकता है नो आई आस्क पॉजिटिव पीयर प्रेशर बेटा ओ मैम पॉजिटिव में तो मैम अगर मैम जो फ्रेंड्स होते हैं मैम वो इमोशनली मेंटली फिजिकली सभी तरह से मैम सपोर्ट करते हैं
right, very good. I want an example, but ma'am, example, ma'am, if ma'am agar ma'am ye to itna paisa nahi ho sakta like bilkul matlab ekdum exact ho ma'am but main de sakti hu like agar koi bacche ko ma'am chalo 9th 10th ka lete hain ma'am like jo subjects choose karne hote hain ki science la commerce wagera तो मैम उसके अंदर मैम जिसमें उसको इंटरेस्ट ना हो मतलब जिसमें उसको इंटरेस्ट हो उसका फ्रेंड उसको उस चीज के लिए गाइड कर रहा है मैम बट फॉर द सोसाइटी वो अगर अपने इंटरेस्ट को छोड़ के किसी और सब्जेक्ट को ले रहा है तो मैम उसमें उसको वो पॉजिटिव तरीके से पीयर प्रेशर कर सकता है कि तू अपना इंटरेस्ट ले Sorry, a lot of times what happens is, as Jaris rightly said, we choose after class 10 mein hum decide karte hain hame science lena hai hame art stream lena hai hame koi aur subject lena hai commerce lena hai so what happens when we are choosing this stream no for example Zarish is good in science and then there are a lot of her friends who is going into कॉमर्स स्ट्रीम सो बोलते अरे हम सारे इस कॉमर्स ले रहे हैं तू अकेली हो जाएगी क्या करेगी अकेले तू ना हमारे साथ ही ना कॉमर्स ले ले तुझे अब सारे दोस्तों के को छोड़ के तू अकेली साइंस लेगी क्या ऐसे मत कर एंड ऑल दोस सो व्हाट इज हैपनिंग इज दैट इज अ नेगेटिव पीयर प्रेशर बट इसी को पॉजिटिव कैसे कर सकते हैं लाइक Zarish said इफ शी वॉन्ट्स टू गो इन साइंस स्ट्रीम एंड शी इज फीलिंग लो मैं अकेले हो जाऊंगी तो क्या हुआ सारे अकेले होने वाले है वैसे भी जिंदगी में बिकॉज एवरी वन विल बी गोइंग टू डिफरेंट स्कूल डिफरेंट कॉलेजेस तो ना फोकस ऑन वॉट यू वॉन्ट टू डू इन लाइफ डू वॉट इज बेस्ट फॉर यू डू वॉट मेक्स यू हैप्पी कम ऑन वी विल एनी विच वेज रिमेन फ्रेंड्स because we'll meet one another we will call one another so what is happening that is again an example of a positive peer pressure yeah next aditi yes ma'am ma'am jaise ki jo log jaise ma'am jiske dost drink karte ho ya phir smoke karte ho to phir kuch dost positive aise samjhate hain भाई तू मत किया कर क्योंकि इससे कैंसर हो सकता है तू मत कर ये गलत बात है जो पढ़ता नहीं है मैम लाइक उनके अभी तो फिर तू पढ़ क्योंकि बहुत जरूरी है पढ़ना मैम लाइक समझाते हैं वो बहुत अच्छा अच्छा मैम जो अपना लाइक जैसे कि मैम डांस का ऐसे कोई डांस करना चाहता हो बट उसे उसे कोई सपोर्ट नहीं कर रहा लेकिन वो मतलब उसका मन है उसका मतलब इंटरेस्ट भी है डांस में बट उसे वो नहीं कर रहा कोई भी सपोर्ट उसके दोस्त कहते तू कर ना तेरे अगर मन में है तो तू कर आगे बढ़ तू लाइक दैट मैम पॉजिटिव राइट नाउ कैन सम ऑफ द चिल्ड्रन गिव मी नेगेटिव एग्जांपल्स ऑफ नेगेटिव पीयर प्रेशर्स मैम की अगर तेरे को कुछ कोई सपोर्ट नहीं कर रहा तो तू मत कर छोड़ दे उस चीज को हमारे साथ आ जा दोस्त कुछ और कर ले ऑलराइट सिंपल एग्जांपल ऑफ नेगेटिव पीयर प्रेशर कैन बी फ्रेंड यूजिंग क्रूड लैंग्वेज अब तुम्हारे सारे दोस्त यू नो दे यूज फाउल लैंग्वेज ओके फाउल लैंग्वेज अबे ओए अरे ओए तेरे को मैं बाहर देख लूंगा अरे यार एंड यू आर वन ऑफ द पर्सन हु इज वेरी पोलाइट एंड वेरी स्वीट या सो अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हाट हैपेंस तुम लोगों को फिट इन करने के लिए बिकॉज यू वॉन्ट टू फिट इन टू दैट ग्रुप एंड बी एक्सेप्टेबल बाय दोस पीपल वी ट्राई टू गो अहेड एंड अडैप्ट फाउल लैंग्वेज और वी ट्राई टू फिट इन टू दैट सर्कल बिकॉज ऑफ विच वी ऑल्सो स्टार्ट स्पीकिंग नेगेटिव लैंग्वेज दैट इज नेगेटिव पीयर प्रेशर फॉर एग्जाम्पल सोनाक्षी के सारे फ्रेंड्स के पास एप्पल का आईफोन है तो सोनाक्षी अपने डैड के पास बोलते पापा पापा मेरे सारे फ्रेंड्स के पास एप्पल आईफोन है बस एक मेरे पास ही नहीं है प्लीज खरीद दो प्लीज खरीद दो एंड देन हिज फादर सेज आई कांट देन बट आल्सो पापा प्लीज खरीद दो ना सभी के पास है मुझे इंसल्ट हो जाएगा मेरी इंसल्ट हो जाएगी प्लीज खरीद दो प्लीज पापा सो व्हाट इज शी गेटिंग
because her friends are having that phone, she is under that peer pressure to go ahead and ask her dad to buy the phone. Though सारे की सैलरी सारे पापा की सैलरी एक जैसे नहीं हो गए. We fail to understand that, but we are put into peer pressure just because आपके फ्रेंड्स के पास है. द सेम विद बर्थडे पार्टीज. अरे पापा सारे ने ना बर्थडे पार्टीज ना रेस्टोरेंट्स में दिया है, मुझे घर में नहीं रखना बर्थडे पार्टी, प्लीज मुझे बाहर रखना है. पापा लेट्स पापा आई वॉन्ट टू गिव अ बर्थडे पार्टी इन द रेस्टोरेंट, प्लीज पापा. वॉट इज हैपनिंग? योर फ्रेंड्स आर नॉट इन्फ्लुएंसिंग यू, बट उन्होंने जो एक्शन किया उसकी वजह से यू फील दैट प्रेशर. Right? That's why you also want to go ahead and have that party in that restaurant. A lot of times what happens, let's take an example. Ashi cuts her hair, right? And Ashi is thinking, she cut her hair on, let's say Sunday. And she thinks after cutting the hair, set wet kar diya, and she's looking very beautiful is what she feels. Okay, she goes to the school and she thinks that her friends will give a lot of compliment. But the moment as she enters, Tanisha bolti hai, "Arey yaar, kya kar liya? Itne lambe baal the, kyun kaat liya?" And then this Akashi says, "Arey yaar, mere itne sundar baal hote na." Then Drishti says, "Arey yaar, kyun kaat liya? Itne sundar to the." अभी तो ना वो भी अच्छा, वो अच्छा था, वो बहुत अच्छा था, अभी ना थोड़ा ना इतना अच्छा नहीं लग रहा है. सो व्हाट विल हैपन? शी वाज थिंकिंग टिल संडे शी इज लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल, राइट? पर उसके दोस्त ने बोला कि सुंदर नहीं लग रही है, शी गॉट दैट आइडिया, शी फेल्ट दैट प्रेशर टू रियली बिलीव दैट शी इज नॉट लुकिंग गुड. And what does she do? She goes to the washroom. She tries to keep it. She tries to make hairstyle different karke. So that I'm at least log bole ki achha hi lag raha hai. Why? Because so many times we need validation from people. Ma'am, but excuse me. One last example, okay? A lot of times what happens is, हम एग्जाम्स पे वी नो द आंसर्स एंड देन हमारी फ्रेंड बोलती है, अरे मुझे ये पता नहीं है, आंसर बता दे. वी डोंट वांट टू टेल द आंसर, बट जस्ट बिकॉज हमारा फ्रेंड ना हमें बुरा ना सोचे, हमारी फ्रेंड हमारे बारे में कुछ गलत ना बोल दे, इसीलिए व्हाट हैपेंस, वी आर ड्रॉन बाय दैट पीयर प्रेशर एंड वी थिंक, अरे कोई नहीं यार, इतना ज्यादा आप कर रहे हैं, ये मुझे दिखाई दो, ये ले बोल के दिखा देती हूँ, राइट? सो देयर पीयर प्रेशर वी सी इट एवरीवेयर, इवन इन घर पे, ये नहीं वो करो. सो वी आर ऑलवेज अंडर प्रेशर, बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट द रिजल्ट के बारे में सोचना है. इज इट अ गुड थिंग और अ बैड थिंग आई एम डूइंग, एंड अकॉर्डिंगली टेक द एक्शंस. ओके, या समवन वांटेड टू आस्क मी अ क्वेश्चन? यस मैम, आई वांटेड टू आस्क समथिंग. मैम मुझे ये पूछना है कि जैसे आपने वो एग्जांपल दिया कि बालों वाला मैम, कि वो काट के स्कूल गई थी, और फिर मैम वो तो, लेकिन सेम एज के अलावा भी बहुत सारे लोग जो हमारे एज के नहीं है, हमसे बड़े हैं या छोटे हैं, मैम कोई भी तो कर सकता है. कोई भी कर सकता है बेटा, बट व्हाट वी आर स्टडिंग इज पीयर प्रेशर, एंड पीयर का मतलब ही अपने उम्र के लोग के बारे में बात कर रही हूं. ओके मैम. ऑलराइट, यस मैम. राइट, सो नाउ टेल मी व्हाट कॉजेस पीयर प्रेशर. मैम कैन आई टेल? या श्योर.
मैम क्योंकि हमें लगता है कि वो इतना प्रेशराइज कर रहे हैं, चलो ठीक है कर ही लेते हैं, क्या जा रहा है हमारा। मैम हम तब वो चीज भूल जाते हैं कि इससे क्या नेगेटिव चीजें होंगी, बस हम ये देखते हैं कि हमारे फ्रेंड हमें इतना बोल रहे हैं तो हमें भी करना चाहिए, नहीं तो ये फिर हमसे फ्रेंडशिप तोड़ देगा या फिर कुछ ऐसा कर देगा। सो द फर्स्ट इम्पोर्टेंट रीजन इज फियर, हमारा डर कि हम हमारे दोस्त खो ना दे। यस और नो? यस मैम। यस फियर Fear of losing our friends, we go ahead and give in to that peer pressure. Number two, why? May I can? Yeah, Tanisha. यस मैम। मैम हम अपने सोच पे, जैसे मैम आपने आईफोन वाला एग्जांपल दिया था कि मेरे सब फ्रेंड्स के पास है, तो मैम हमारी सोच की मैम मेरी इंसल्ट हो जाएगी या फिर मैम वो जो हमारी थिंकिंग होती है मैम वो भी मैम पीयर प्रेशर कॉज करती है। राइट, सो द फीलिंग ऑफ बीइंग इंसल्टेड, द सेंस, द फीलिंग दैट यू थिंक दैट यू विल बी इंसल्टेड अगर नहीं किया, राइट? So the feeling of being yes, insulted is what makes you do that thing, right? What else? Yes, ma'am. Ma'am, phone कोई सा भी हो लेकिन काम तो किसी से भी हो जाएगा ना? नहीं, वो बात तो सही है बेटा, पर सारे के एक जैसे thinking नहीं होगा ना। मान लो तुम्हें कहीं जाना है, ठीक है, trip पे सारे नए कपड़े खरीद रहे हैं वो trip में जाने के लिए, आपके पास नहीं है, right? और आप मम्मी ने बोला पुराने ही ले, तो क्या होगा? हम मुंह फुला देंगे और बोलेंगे अरे मम्मा एक तो दिला दो, सारे फ्रेंड्स नए लेके जा रहे हैं। यस और नो? यस मैम। एंड द रीजन ये क्यों होता है, बिकॉज वी रियली वांट टू फिट इन, द नीड दैट वी नीड टू फिट इन इज वेरी, द नीड दैट वी नीड टू फिट इन इज व्हाट कॉजेस दिस peer pressure. Okay. What else? Ma'am? जैसे कि मैम सब मैम ने कहा कि पिकनिक पे जिस जिसको जाना है उसको फीस भरनी पड़ेगी, मैम और पिकनिक पे जाने के लिए सब फॉर्म भर देते हैं और एक बच्चा नहीं भर पाता उसके पेरेंट्स मना कर देते, तो उसके पास दो पीयर प्रेशर होते हैं कि सब सोचेंगे कि ये तो आया नहीं, और ये भी होता है कि वो घूम नहीं पाएगा और फिर वो अपने फ्रेंड्स के साथ भी नहीं जा पाएगा। सो व्हाट इज द कॉज, क्यों क्यों हम प्रेशर में गिव इन कर देते हैं? व्हाई डू वी गिव अप टू पीयर प्रेशर? मैम यस मैम, वी वांट टू कंपेयर आवरसेल्व्स विद अदर स्टैंडर्ड्स एंड वी वांट टू जस्ट मैच देयर स्टैंडर्ड्स एंड लिविंग्स एंड थिंकिंग्स सो दैट वी कैन गेट हायर फ्रॉम देम और वी कैन गेट कंपैरिजन इन विद देम। For example, if other person updates a status on WhatsApp of going somewhere, walking around, or making something new, or cooking something new, so we also do the same to make them realize that we are on their level and we are better than them. Yeah, that is because you don't want to feel inferior than others. Yes or no? Yes, ma'am. Right. हम सभी चाहते हैं कि हम हमें inferior feeling ना हो. That's why we try to go away. Yeah. Ma'am. Yeah. Ma'am, मेरे network issue है तो मैं मेरी video off है. Okay, no problem. So another reason is because we don't want to feel inferior than the rest. बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारी चीजें नहीं होते. और यहाँ पे तो इट्स एवरीवेयर, इवन इफ यू नीड टू डू अ वेडिंग यू हैव टू शो ऑफ टू पीपल दैट इट इज बिग। पैसे जेब में नहीं होंगे, लोन लेके कर लेंगे शादी। व्हाई? बिकॉज ऑफ द प्रेशर ऑफ द सोसाइटी, यू नो। सो बिकॉज दे डोंट वांट टू फील इनफीरियर, वी डोंट वांट टू फील इनफीरियर, दैट्स व्हाई वी लिव इन टू दैट प्रेशर। Yes, Peter.
मैम यस मैम ये भी होता है कि मैम जैसे कुछ लोग बुली करते हैं मैम, जैसे हमने टॉपिक में पढ़ा था बुलिंग का कि मैम मैम फोर फ्रेंड्स हैं एंड मैम उनमें से मैम थ्री बुली करते हैं मैम कई स्टूडेंट्स को मैम, वो सब मैम स्कूल फ्रेंड्स नहीं है मैम, वो मैम जैसे पड़ोसी होती है ना मैम वैसे फ्रेंड्स है, तो मैम उनके अलग अलग स्कूल से सबके मैम वो अपने अपने स्कूल में बुली करते हैं अपनी अपनी सेक्शन में क्लासेस में, तो मैम एक बच्चा जो मैम फोर्थ है वो मैम किसी को बुली नहीं करता, तो मैम सारे फ्रेंड्स मिलकर उसे प्रेशराइज करते हैं कि तू भी करना ट्राई कर बहुत मजा आएगा। हाँ एग्जैक्टली ऑल दीज आर नेगेटिव पीयर प्रेशर्स राइट, अगर वो ट्राई करता है फिर उसे भी मजा आता है यस, एंड मैम वो इसलिए ट्राई करेगा मैम इसका रीजन ये हो सकता है कि मैम ताकि उसके फ्रेंड्स भी खुश हो जाएं कि हाँ उनकी बात मानी। All right, perfect. Now tell me one thing. What are some of the benefits if we don't give in to negative peer pressure? Agar hum negative cheezon mein apna peer, if we don't give in to the negative peer pressure, humare liye kya fayda hai? Ma'am, can I tell? Paanch bolo, then I'll play that quiz wala bhi. Paanch benefits. अगर हम नेगेटिव पीयर प्रेशर में गिव इन नहीं करेंगे क्या फायदा है? मैम कैन आई टेल? मैम राधा विल टेल द फर्स्ट वन। या राधा मैम हम गलत चीजों में पढ़ने से बचेंगे मैम, तो उससे क्या फायदा है तुम्हारे लिए? मैम हमारे बेनिफिट होगा मैम, हम अच्छी चीजों की तरफ अट्रैक्ट होंगे मैम और बुरी चीजों से दूर होंगे मैम। ऑलराइट सो यू विल बी अ पर्सन हु विद अ गुड moral character, right? Good character. Number two, मैम यस मैम, हमें पता भी लग जाएगा कि हमारे जो फ्रेंड्स हैं मैम उनकी हैबिट कैसी है, तो मैम हम उनके साथ फ्रेंडशिप भी रख सकते हैं एंड मैम फिर हम उन्हें भी समझा सकते हैं कि ऐसा नहीं कर सकते। बेनिफिट उसमें तुम्हारा क्या फायदा है इफ यू डोंट गिव इन टू नेगेटिव पीयर प्रेशर? मैम हम बैड हैबिट से बिल्कुल दूर हैं, उससे क्या फायदा है वही पूछ रही हूँ, उससे क्या? ओके मैम, मैम बैड हैबिट से दूर रहेंगे तो मैम जैसे कि आपने स्मोक वाला एग्जांपल दिया था कि मैम वो सिगरेट स्मोक करते हैं, तो मैम हम फायदा, आई जस्ट वांट वन वर्ड आंसर, वन और वन लाइन आंसर्स, ओके? आई डोंट वांट स्टोरीज, वी विल बी सेम, वी विल लूज आवर कैरेक्टर, वी वोंट लूज आवर कैरेक्टर, वी बिल्ड अ गुड कैरेक्टर, वन नंबर टू बेनिफिट्स वो बता दिया था। What are the benefits, children, if you don't go into the wrong company? Ma'am, can I? Don't... Yeah, Vanshika. Ma'am, एक तो हो सकता है कि ma'am हम जैसे सिगरेट वाला ही था ma'am, मैं पूरा बता दूंगी कि ma'am अगर अगर वो जो था अगर वो ma'am सिगरेट मैम मतलब उनके साथ देता तो मैम उसकी हेल्थ ठीक नहीं रहती, लेकिन वो उससे बचा रहा तो उसका ये बेनिफिट हुआ कि वो हेल्दी रहा। वेरी गुड, सो बेसिकली इट विल गिव यू पॉजिटिव रिजल्ट्स इन लाइफ, राइट? एंड मैम वन मोर, या व्हाट एल्स मैम, अगर हम उस चीज में पकड़े गए तो डांट मैम अलग से पड़ेगी, तो मैम उसे नहीं पड़ेगी जो नहीं कर रहा है सर। डांट नहीं पड़ेगी तो क्या पड़ेगी फिर? यू विल गेट प्रेज एंड अप्रिसिएशन फ्रॉम पीपल, राइट? सो डोंट यूज नेगेटिव वर्ड्स, यूज पॉजिटिव, यूल गेट प्रेज एंड अप्रिसिएशन, योर कैरेक्टर विल बी गुड एंड मैम हमारा करियर भी बनेगा मैम, जैसे मैम स्मोक हो जाता तो मैम उससे हम एक तरफ से मैम बिगड़ जाएंगे मैम, बट मैम अगर हम उससे दूर रहेंगे तो मैम उससे हम स्टडी में करियर भी बनेगा। Good career or a successful career? मैम फाउल लैंग्वेज से दूर रहेंगे तो उससे क्या फायदा होगा? And ma'am, we will help others. So you inspire others. People will like you. You will have a good personality. Yes, you will be appreciated. You will be loved. You will have good relations with people. And ma'am, हमारे मन में only a positive thing ही रहेगी. Right, exactly. So with this, we have come to the end of today's session. Because एक तो ना तुम लोग बोलते हैं मैं टाइम ही नहीं देते खेलने के लिए, तुम इतना बोलते हो तुम लोग कि टाइम ही नहीं मिलता मुझे गेम खेलने के लिए।
अब जल्दी जल्दी पूछती हूँ, जल्दी जल्दी ध्यान से सुन के आंसर करना, ठीक है? My first question, ध्यान से सुन। A plane crashes in United States, Canada border. Where are the survivors buried? Ma'am, survivors are not buried. Survivors not buried. Very good. Survivors are not buried. Good job. Ma'am, I also have some puzzles. Okay, we'll do that next time. Ma'am, second question. Some months have 31 days. Some months have 30 days. How many have 28 days? Ma'am, all days. All of them. All the months. Very good. Thank God this class is better than the other classes. The third question is, the one who makes has no need of it. The one who buys has no need of it. The one that it is... Ma'am, coffin. Very good. I did not play this because the kind of answers you are giving me, it seems as if I played them. Okay. Ma'am, ye riddle sab pehle pooch chuki ho. Ma'am, pooch chuki ho. Sare pooch chuki hai. Let me ask you. I think I've not asked all. Ye do teen puche hai, I think, as far as I remember. Now tell me, the more bigger I become, the less you can see me. Ma'am, please repeat again. The more bigger I become, the less you can see me. Ma'am, eight? No. क्यों दिखाई नहीं देता जुड़िया वगैरह तुम्हारे मैम टाइम मैम टाइम क्यों टाइम भी नहीं दिखाई देता मैम मिस्टेक नहीं दिखाई देता मैम इरेज़र मैम हेयर मैम मिस्टेक मैम फैन मैम पेंसिल मैम डार्कनेस द मोर ओके मैम डार्कनेस फियर मोर यू कांट सी मी Okay. Yes, ma'am. Next question is, I am my father's child, mother's child, but nobody's son. Who am I? Daughter. Very good. Now, the next is, I have 5 oranges in a basket. I need to distribute that 5 ma'am, oranges. This has been, ma'am, you hold your cutter. Let me ask you something else. How can a man go 8 days without sleep? Give me a second, okay? And ma'am, 1 o'clock pe class hai. All right. Yeah. So we are. Ma'am, I have a riddle. Someone has a riddle. Yeah, go ahead. Ma'am, Tanisha. Yeah, Tanisha. Ma'am, Hindi mein hai. Ma'am, meri saari puzzles. That is okay. Ma'am, yes. Ma'am, pehli hai. Ma'am, khali pet, badi mastani. Log kahe usse pani ki rani. Pani puri. No. What is the question? Tell me one more time. Fish? Ma'am, answer batao. No. Pehle puzzle to batao. Repeat karo puzzle. Haan. Theek hai. Khali pet, badi mastani. Log kahe usko pani ki rani. Ma'am, machli. Machli nahi hai. Give me a minute. Ma'am, shark. No, shark. Yeah. खाली पेट कैसे होता है शार्क? ओशन और सी पॉन्ड वगैरह किशल खाली पेट जब आप कोई सर्च कर रहे हो मुझे ओशन सी मैम जल पड़ी मैम सब लग रहा है वो होती भी है मैम नो इसका आंसर क्या है खाली पेट बड़ी मस्तानी देन लोग कहें उसको पानी की रानी लोग कहें जहाज मैम जहाज भी सही है मैम नाव है वैसे तो उसका आंसर मैम जहाज भी सही है बिकॉज इट डज नॉट खाली पेट जहाज पानी जहाज क्या खाता है बेटा मैम पानी की रानी कहाँ से बोले तो क्योंकि वो ब्लाइंड होती है ना नाव
It sails on the river. Okay. Ma'am, next question puchu. Okay, last one. And Tanisha, my class. My next class. Ma'am, may I tell something? Yeah, get Zarish. Yeah, Zarish. Go ahead. A girl was sitting in her living room. The killer. I didn't hear. Okay, ma'am. A girl was there. She was sitting in her living room. A killer comes and says, I will kill you. The girl says, you cannot kill me because I'm in living room. Living room. समझ में नहीं आया जारी समझा दो प्लीज मतलब जिंदा ना जिंदा रूम में हूँ मैं कहती है कि मैं तो लिविंग रूम में हूँ तुम मुझे कैसे मारोगे यस वाह इसे तो फनी पजल कहना चाहिए ओके ऑलराइट सो ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स टेक केयर ओके मैम बाय बाय Bye, ma'am. Have a nice day. Bye. Bye, ma'am. Have a nice day. Bye, ma'am. Have a great day. Bye, ma'am. Have a nice day.